ঢুকে সোজা সামনে এগিয়ে আসুন, একেবারে মঞ্চের দিকে এগিয়ে আসুন, পা দিক হয়ে মঞ্চের দিকে এগিয়ে আসুন। এইরকম টুকরো টুকরো অনেক অলংকার দিয়ে সাজানো আমাদের এই রংবাজ সংগ্রামের এক একটা ইতিহাস, তাই তাদেরকে আমরা সমস্ত সংগঠনের পক্ষ থেকে আন্তরিক অভিনন্দন ধন্যবাদ জানাচ্ছি। এই লড়াই সমাগত সমস্ত কংগ্রেস সংগ্রামী সাথী বন্ধুদের সবাইকে সংগ্রামী অভিনন্দন জানিয়ে তারা একটা ইতিহাস তৈরি করতে আমরা চলেছি, গোটা দেশে মানুষের সামনে বাংলার সমাজসেবী মানুষ সেই লং মার্চের যে পরিকল্পনা, যে সিদ্ধান্ত, যে ভাবনা আমরা গ্রহণ করেছিলাম তার পেছনের ইতিহাস হচ্ছে, আপনারা জানেন যে আমাদের রাজ্য ছিল স্বাধীনতার আগে শিল্পোন্নত রাজ্য আমাদের দেশে, পরাধীন ভারতবর্ষে বা স্বাধীন ভারতবর্ষের সবচেয়ে শিল্পোন্নত রাজ্যগুলোর মধ্যে অবিভক্ত বাংলা এবং মহারাষ্ট্র। সেই অবিভক্ত বাংলা দেশভাগের পরে আমরা দেখেছি কিভাবে এই পশ্চিম বাংলা ক্রমশই হচ্ছে শিল্পে আস্তে আস্তে পিছিয়ে দেওয়া হয়েছে। আমরা দেখেছি যে কেন্দ্রীয় রাষ্ট্রায়ত্ত সংস্থা একের পর এক কেন্দ্রীয় সরকার তারা সিদ্ধান্ত করে বন্ধ করে দিয়েছেন, যার ফলে এক সময় যে জার্মানির শিল্প উন্নত যে বিস্তীর্ণ শিল্পাঞ্চল রুর অঞ্চলের সাথে বাংলার রুর অঞ্চল হিসাবে যাকে চিহ্নিত করা হতো এক সময়ে, সেই আসানসোল দুর্গাপুর চিত্তরঞ্জন এই বিস্তীর্ণ শিল্পাঞ্চল আস্তে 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 তাকে মরুভূমিতে পরিণত করা এত গভীর চক্রান্ত গোটা দেশ জুড়ে আমরা দেখেছি কেন্দ্রীয় সরকার বা বিভিন্ন সময়ে কেন্দ্রীয় সরকারের নীতির কারণে বাংলার এই সমস্ত শিল্প কলকারখানা বন্ধ হয়েছে। কেন্দ্রে আসার পর থেকে আপনারা শুনেছেন যে আমাদের দেশের সমস্ত রাষ্ট্রায়ত্ত শিল্প, সেই রাষ্ট্রায়ত্ত শিল্প আর সরকার পরিচালনা করবে না, সেগুলো পরিচালনা করার দায়িত্ব হচ্ছে আমাদের দেশের পুঁজিপতিদের, এবং তার জন্য সমস্ত রাষ্ট্রায়ত্ত ক্ষেত্রকে আজকে আমাদের দেশের বিদেশের পুঁজিপতিদের হাতে সেগুলো তুলে দেওয়া হচ্ছে, বেসরকারীকরণের সিদ্ধান্ত গ্রহণ করা হয়েছে। ক্ষেত্রকে রক্ষা করতে হবে, আমাদের রাজ্যের নতুন শিল্প কলকারখানা গড়ে তুলতে হবে এবং বন্ধ শিল্প কলকারখানা দুবাই গড়ে তুলতে হবে। আমাদের গোটা পশ্চিম বাংলায় আজকে বেকার যুবকেরা যারা বিভিন্ন রাজ্যে আজকে কর্মসংস্থানের প্রশ্নে যাদেরকে যেতে হচ্ছে, আমাদের রাজ্যের গরিব মানুষ যারা আজকে বিভিন্ন রাজ্যে যাচ্ছেন, আজকে তারা আক্রান্ত হচ্ছেন, রক্তাক্ত হচ্ছেন, আজকে জাতের নামে ধর্মের নামে তাদের উপরে আক্রমণ হচ্ছে এবং তাদের মৃতদেহ একটার পর একটা মৃতদেহ প্রতিদিন পশ্চিম বাংলার গ্রামাঞ্চলে বিভিন্ন জেলাতে সেই সমস্ত মানুষ ফিরে আসছে। একটা ভয়ঙ্কর পরিবেশ আজকে পশ্চিম বাংলার শ্রমজীবী মানুষ, পশ্চিম বাংলার কৃষক, পশ্চিম বাংলার সাধারণ মানুষের সামনে আজকে উপস্থিত হয়েছে। আমাদের দেশের সমস্ত রাষ্ট্রায়ত্ত ক্ষেত্র সবই হচ্ছে পুঁজিপতিদের হাতে তুলে দেওয়া হবে। কেন্দ্রীয় সরকার ঘোষণা করেছিলেন বছরে 2 কোটি করে বেকার যুবকের কর্মসংস্থান হবে, গত সাড়ে 5 বছরে প্রায় 10 কোটি, 10.5 কোটি, 11 কোটি মানুষের কর্মসংস্থান তৈরি করার প্রতিশ্রুতি দিয়ে নির্বাচনে জয়যুক্ত হয়েছেন, কিন্তু আমরা দেখেছি তার পরিবর্তে গোটা দেশের অর্থনীতি আজকে ভয়ঙ্কর ভাবে ভেঙে পড়েছে, যার পরিণতিতে হচ্ছে আমাদের দেশে গত 5 বছরের মধ্যে সবচেয়ে বেশি 45 বছরের মধ্যে বেকার যুবক তৈরি হয়েছে আমাদের দেশে, যা অতীতে কোনোদিন হয়নি, যা নরেন্দ্র মোদীর সময় হয়েছে। জায়গা থাকে না, সেই জায়গা ছাপিয়েই মানুষের
প্রতিরোধ রোষ আজকে এ পর্যায়ে এসছে, যখন দেশটাকে বেঁচে দেওয়া, দেশের সংবিধানটাকে ধ্বংস করে দেওয়া, মানুষে মানুষে আত্মঘাতী সংঘর্ষের বাতাবরণ তৈরি করা, এই সাম্প্রদায়িক, একই সঙ্গে সাম্প্রদায়িক এবং একই সঙ্গে সাম্রাজ্যবাদী পুঁজির তোষণকারী এই যে সরকার, তার নীতির বিরুদ্ধে এবং এই নীতির পক্ষে যারা সংকটের সমাধান হতে পারে এই নির্দিষ্ট বিকল্প কতগুলো দাবি পদযাত্রা আজকে 10 নভেম্বর থেকে এই পদযাত্রা চলছে, যা 11 নভেম্বরে কলকাতায় এসে সভাপতিত হয়েছে। আরেকটা পদযাত্রা যেটা 10ই নভেম্বর করতে পারেননি, চেষ্টা করেছিলেন সেখানকার শ্রমিক কর্মচারীরা লাগাতার আন্দোলনের মধ্য দিয়ে যে উত্তাপ তৈরি করেছিলেন, তাতে তিনবার টেন্ডারের ডেট পাল্টানো সত্ত্বেও একটি খরিদ্দার জোটেনি। খরিদ্দারেরা ফ্যাক্টরির আশেপাশে ঘুরে গেছেন, ওয়ার্কারদের, সামাজিক শ্রমিক শ্রেণীর, আপামর জনগণের সঙ্গে, যা জনগণের সবচেয়ে সস্তার পরিবহনের মাধ্যম। তারা রেল বিক্রি করে ডিজিটাল প্রতিরোধ করার দায় রেলের শ্রমিকরা যতটা পারবেন করবেন, তার চেয়েও বেশি দায় রেলের পরিষেবা যারা আমরা প্রত্যেক দিন ব্যবহার করি। সবাই দুজনে মিলেই এটা করা যায়, রেল কিংবা প্রতিরক্ষা শিল্প কিংবা একটা ইস্পাতের কারখানা, টমেটো বা আলু পেঁয়াজ নয় যে বাজারে কিনে থলে নিয়ে বাড়ি চলে গেলাম, কারখানার দখল নিতে হবে। আর মানুষ আর শ্রমিকরা মিলে যদি ঠিক করে দেয় যে কি করে কারখানার দখল নাও, আমরা একটু দেখে দেব, কারো ক্ষমতা হবে না। আর এইভাবেই এখনো পর্যন্ত আমাদের দেশের রাষ্ট্রায়ত্ত ক্ষেত্রের 90% এখনো রাষ্ট্রায়ত্ত ক্ষেত্রে আছে, সবকিছু পাশ করিয়ে নিতে পারেন সংসদে সংখ্যাধিক্যের জোরে, কিন্তু নিচে লাগু করা এত সহজ হবে না। এ দাবির অন্যতম দাবি শ্রম কানুনকে যে বদলের চেষ্টা চলছে, 4টে কোডই পার্লামেন্টে রাখা হয়ে গেছে, তার বক্তৃতা কি, শ্রমিকদের ট্রেড ইউনিয়ন করার অধিকার থাকবে না, ধর্মঘট করার অধিকার থাকবে না, বিভিন্ন জায়গায় ট্রেড ইউনিয়ন, আগামী দিনে ট্রেড ইউনিয়ন সংগঠিত করাটাও কঠিন হয়ে পড়বে, প্রতিফলিত করতে হবে। শুধু আমার দাবি দেওয়ার ক্ষেত্রে না, কৃষকদের দাবির ক্ষেত্রে, যারা সমাজকে অন্ন যোগায়, শুধু আমার দাবি দেওয়ার ক্ষেত্রে নয়, আমাদের ভবিষ্যৎ প্রজন্মের সামনে যে অন্ধকার নামিয়ে আনার চেষ্টা হচ্ছে পরিকল্পিতভাবে দেশের শিল্প ব্যবস্থাকে ধ্বংস করার মধ্যে দিয়ে, আজকে রাষ্ট্রবাদ শেখাচ্ছে নরেন্দ্র মোদী, দেশপ্রেম শেখাচ্ছেন নরেন্দ্র মোদী, যারা দেশের সুরক্ষা উৎপাদনকে প্রাইভেটাইজ করে দিতে চায়, অর্থাৎ বিদেশীকরণ করতে চায়, কোন প্রাইভেট ইন্ডাস্ট্রির ক্ষমতা নেই আমাদের অর্ডিনান্স ফ্যাক্টরির যে উৎপাদন তারা এটা করতে পারে। সেই ধর্মঘটের দাবিগুলো নিয়ে বিভিন্ন অঞ্চলে যারা সংগঠিত হয় ট্রেড ইউনিয়নে, সেই শিল্পাঞ্চলেও এই প্রস্তাব, এই প্রচার দারুণ প্রভাব ফেলছে। যে মুহূর্তে আপনাদের সামনে দাঁড়িয়ে বলছি, এই মুহূর্তে কর্ণাটকের টুমকুর থেকে ব্যাঙ্গালোর যাওয়ার পথে 30,000-এর উপরে অঙ্গনবাড়ি কর্মচারী বসে আছেন রাস্তার উপরে, তারা মার্চ করা শুরু করেছিলেন তাদের দাবি দেওয়াতে, প্রশাসন, বিজেপি সরকারের প্রশাসন মার্চ করতে দেয়নি, আটকে দিয়েছে, বসে পড়েছেন গত 3 দিন দিন রাত তারা রাস্তায় বসে আছেন। চিফ মিনিস্টার তাদের পশ্চিম বঙ্গাল কি জনতা কো গাঁও কো কিসানো কো খেত মজদুরো কো নৌজবানো সিফ জগা হি নহীঁ রহি হ্যায় নয়ে রাস্তে পে লে জানে কা আহ্বান কর রহি হ্যায়। গলতিয়াঁ হো সকতি হ্যায় ইতিহাস পে উসকি পুনরাবৃত্তি নহীঁ হোতি হ্যায়, লেকিন এক বাত সচ হ্যায় কি দিল্লি কি জিস তরহ কি আতঙ্ক খায়েঙ্গে ও দেশ বিরোধী হোঙ্গে, ইসলিয়ে আজ ইয়ে জো ঐতিহাসিক র্যালি হ্যায় वो बेचना चाहते हैं बैंकों को। ये तमाम लोगों ने मिलकर के बैंकों का राष्ट्रीयकरण कराया था।
रोजगार यूनियन की तरफ से आप सभी लोगों को क्रांतिकारी अभिनंदन पेश करता हूं। और इसका प्रचार करने के लिए भी आप लोगों ने अनोखी तरीका अपनाया है। हम लोगों ने केरला में, तमिलनाडु में, कर्नाटक में, महाराष्ट्र में इसी प्रकार के बड़े बड़े कन्वेंशन किया, फैक्ट्री के सामने रैली किया, मीटिंग किया और अभी भी चल रहे। लेकिन आप लोगों ने अनोखी तरीके से अपनाया। आप चितरंजन से लेकर के कलकत्ता तक करीब करीब 300 किलोमीटर पैदल में जाकर के पूरा हिंदुस्तान को दिखाया है। आज भी बंगाल की जनता के अंदर जो क्रांति का जो आग है वो अभी भी है। ये आग पूरा हिंदुस्तान में जलाने के लिए पर्याप्त भी है, वो आप लोगों ने आज दिखाया है। इसलिए जो लोग 300 किलोमीटर पैदल चलकर ये ऐतिहासिक कलकत्ता शहर में आए हैं, उनको भी हमारे तरफ से वो ट्रेड यूनियन TUCC और केंद्रीय ट्रेड यूनियन की तरफ से हम धन्यवाद और अभिनंदन पेश करना चाहते हैं। ये संविधान दूसरा कोई देश का माफी संविधान नहीं है। हिंदुस्तान की संविधान बाहर की लोग तैयार करके हमको देखे चलाया नहीं है, गया नहीं है। हम लोग खुद तैयार करके हमारे लिए समर्पित है। संविधान की जो प्रथम जो पता है उसी में इसे लिखा है, हिंदुस्तान एक संप्रभुता, एक धर्मनिरपेक्ष, एक जनतंत्र, एक समाजवादी रिपब्लिक होगा। ये हमारे संविधान के सामने लिखा है। कहा है जनतंत्र हमारे देश के अंदर? विधायक लोगों का चुनाव ऐसा हो जा रहा है हर जगह पर, पैसा दे करके चुनाव जीत करके हम लोगों को दिखा रहे मशीन के माध्यम से, मैनिपुलेशन के माध्यम से, मनी पावर के माध्यम से, मीडिया पावर के माध्यम से चुनाव जीत करके जनतंत्र को हत्या कर रहे हर एक दिन। और पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर जहां पर कानून तैयार हो रहे वहां पर रोटी बनाने का तो तरीका से कानून तैयार होते होते जा रहे। कोई हिंदुस्तान सभी के लिए है, वसुधैव कुटुंबकम बोलते थे हम लोग। लेकिन हिंदुस्तान का एक धर्म निरपेक्ष जो परंपरा है, एक धर्म का एक धर्माविष्ट देश बनाने का चक्कर में आ रहे। इसी के लिए क्या क्या कानून तैयार कर रहे, क्या क्या कानून का संशोधन करके जा रहे लोग हम लोगों के सामने आ रहे एक एक करके। पहले हम लोगों को कहा था एक आधार कार्ड होगा, उसके पहले कहा एक वोटर कार्ड होगा। हम समझ गए एक वोटर कार्ड होने दीजिए, एक फ्री फेयर इलेक्शन होगा, फोटो के साथ एक वोटर कार्ड तैयार किया। तो फिर बोल दिया आधार कार्ड होगा, हम लोगों ने विरोध किया था। तो बीजेपी ने भी आकर के उसको भी विरोध किया थे। तब नरेंद्र मोदी गुजरात जब आधार कार्ड बनाने के बाद बोला सिर्फ वोटर कार्ड और आधार कार्ड नहीं है, सभी के लिए बैंक अकाउंट अगर होना है तो पैन कार्ड चाहिए। सभी लोग क्यों मिलने गया, पैन कार्ड बना लिया। पैन कार्ड भी बनाने के बाद बोला आप लोगों का हाथ में जो रेशन कार्ड है वो भी हम बदलेंगे, नया नया रेशन कार्ड शुरू कर दिया। उसमें सादा वाला रेशन कार्ड, पीला वाला रेशन कार्ड, पिंक कलर का रेशन कार्ड और ग्रीन कलर का रेशन कार्ड, अलग अलग रेशन कार्ड भी हो गया। फिर बोल दिया आधार कार्ड के साथ आपका पैन कार्ड लिंक करना पड़ेगा, तब भी हम क्यों में चले गया, फिर लिंक करने ले किया। उसके बाद बोल दिया आधार कार्ड आपका बैंक अकाउंट में लिंक करना पड़ेगा, फिर भी हम बैंक में चले गया, क्यों में ले किया, फिर लिंक करने में ले किया। अभी सरकार बोल रहे ये सभी कार्ड हम विथड्रॉ करेंगे और एक नया कार्ड आपका हाथ में दे देंगे। मतलब क्या होते हैं, इस देश की जो लोगों की जो असली समस्या है उसको लेकर के लोग कोई चर्चा ना करे, हर समय क्यों में लग जाना है। हमारे देश की फांसीवादी ताकत का एक तरीका ऐसा होता है, लोग कभी भी अपना समस्या प्रकार की जो आंदोलन हुआ था, विद्यार्थियों के आंदोलन हुआ था, उसी आंदोलन के माध्यम में राजीव गांधी ने एक आसाम अकॉर्ड तैयार किया। ये आसाम एग्रीमेंट के साथ आसाम के अंदर एनआरसी करने का एक प्रयास हुआ। ठीक है, टारगेट किसका था सभी लोग जानते हैं, बंगालियों के ऊपर टारगेट था। बंगालियों के ऊपर बीजेपी का टारगेट आज का नहीं है, बहुत पुराना होती है। तो बंगालियों को टारगेट करके आसाम में चालू कर दिया। चालू करने के बाद लास्ट अगस्त महीने में बोल दिया 20 लाख लोग आसाम के अंदर हिंदुस्तान की नागरिक नहीं है, वो बाहर है। करीब करीब 20 लाख लोग बंद चल रहे उसके खिलाफ, जो एनआरसी चालू करने के बाद हम लोग सोचा ये सुप्रीम कोर्ट के निर्देश अनुसार आसाम में रुक जाएंगे, लेकिन आसाम में नहीं रुक रहे, अभी बंगाल में ले आएंगे, उसके बाद पूरा हिंदुस्तान में ले आने के लिए कोशिश कर रहा हूं। बंगाल की इतिहास से लोग ठीक तरीके से जाने जानता नहीं। 1905 में बंगाल की विभाजन हुआ, 1947 में हिंदुस्तान की विभाजन हुआ, उसके बाद 72 में पाकिस्तान और बांग्लादेश की विभाजन हुआ। ये सभी में सबसे ज्यादा जो
हमारा माइग्रेंट लोग है इस बंगाल की धरती पर है, इसका इतिहास बीजेपी के लोग जानता नहीं है, इसलिए यहाँ पर भी ये चालू करना चाहते हैं ये लोग। साथियों, वो भी एक तरीका है, हम लोगों को डिवेड करना है, हिंदू मुसलमान हिसाब से हम लोगों को डिवेड करके अपना राज चलाने के लिए कोशिश करके आ रहे। देश के अंदर इतना बड़ा आर्थिक समस्या है, आर्थिक समस्या के कारण क्या है, लोगों का खरीदने का कैपेसिटी कम हुआ। खरीदने का कैपेसिटी क्यों कम हुआ, आमदनी कम हो गया। आमदनी क्यों कम हुआ, रोजगार कम हो गया। रोजगार क्यों कम हुआ, फैक्ट्री बंद हो गया। फैक्ट्री क्यों बंद हो गया, डिमांड नहीं है। और नोटबंदी हो गया, जीएसटी हो गया, ये एक चक्र है, इसी के लिए कारखाना सब बंद हो गया, आमदनी कम हो गया और परचेसिंग कैपेसिटी भी कम हो गया। सरकार का क्या जिम्मेदारी निभाना है, लोगों का परचेसिंग कैपेसिटी खरीदने का ताकत बढ़ाना है, लेकिन सरकार वो काम नहीं कर रहे। सरकार क्या काम कर रहे, जो कैपिटलिस्ट है, जो पूंजीवादी है, उनका जो टैक्स है बकाया देना है उसको माफ कर दिया है। एक पैसा नहीं है, एक लाख भी नहीं है, एक करोड़ भी नहीं है, 42,000 करोड़ रुपया इन लोगों ने जो हमारा टेलीकॉम कंपनी से एयरटेल है, आइडिया है, वोडाफोन है, जियो है, सभी ने सरकार को टैक्स देना था उसको माफ कर दिया है। इस राष्ट्रवाद से मैं आपको क्या कह सकता हूं, पश्चिम बंगाल की वो उर्वरक धरती जिसने 1900 अंग्रेज साम्राज्य को हिला दिया, जिसने चकगांव शस्त्रागार कांड से लेकर मास्टर सूरसेन से लेकर अनुशीलन तक करोली लड़ाई में करते हुए भारतीय चिंतन परंपरा और भारतीय संगीत और भारतीय संस्कृति को रविंद्र दिया है। आपका कोई इतिहास एक कालजयी इतिहास, उस कालजयी इतिहास को कुछ लोग चीत्कार करके बदलने की कोशिश कर रहे हैं, ये भी आपका बिंदी है कि पश्चिम बंगाल की जनता को, गांव को, किसानों को, खेत मजदूरों को, नौजवानों को सिर्फ जगह ही नहीं रही है, नए रास्ते पे ले जाने का आह्वान कर रहे हैं। गलतियां हो सकती है इतिहास में, उसकी पुनरावृत्ति नहीं होती है, लेकिन एक बात सच है कि दिल्ली की जिस तरह की आक्रमण 7 दिन चल के 200 किलोमीटर एक जबरदस्त किसान लॉन्ग मार्च किया और उसमें भारतीय जनता पार्टी के महाराष्ट्र के सरकार को झुकाने का काम किया, मांगे मान्य करनी पड़ी उनको। आज महाराष्ट्र के उन किसानों की ओर से बंगाल के जो मजदूर और किसान पिछले 12 दिन तक चित्तरंजन से लेकर आज कलकत्ता तक आए हैं, हजारों मजदूर और किसान, छात्र और नौजवान और महिला, हमारे खेत मजदूर इस बंगाल के लॉन्ग मार्च में शरीक हुए, उन सभी को मैं आप सभी को और खास तौर से यहां बैठे हुए 283 किलोमीटर लगातार चलने वाले हमारे सभी साथियों को मैं लाल सलाम करना चाहता हूं। क्रांतिकारी बंगाल में 700 किलोमीटर तक हमारे मजदूर और किसान ये उत्तर बंगाल में चले और 700 किलोमीटर का अंतर पार करके कल उनका समापन समारोह ये सिलीगुड़ी में हुआ। उन सभी उत्तर बंगाल के किसानों को भी, मजदूरों को भी हम लाल सलाम और क्रांतिकारी अभिनंदन करना चाहते हैं। आज इस देश को ये नरेंद्र मोदी और उनकी पूरी कंपनी यहाँ देश को बेचने का ये काम आज कर रही है, इसका निषेध जितना होगा उतना कम ही होगा, ये हमको ध्यान में रखना चाहिए। आज इस देश को ये नरेंद्र मोदी और उनकी पूरी कंपनी यहाँ देश को बेचने का ये काम आज कर रही है, इसका निषेध जितना होगा उतना कम ही होगा, ये हमको ध्यान में रखना चाहिए। रेलवे को बेचने को निकाला, एयर इंडिया को बेचने के लिए निकाला, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री वो भी अभी बेचने को निकाला, यानी हमारा देश का जो सार्वजनिक क्षेत्र
इसके पहले के हमारे मजदूरों ने बांधा हुआ, हमारे किसानों ने बांधा हुआ, आज उसको पूरी तरीके से बेच डालने का ये काम आज ये नरेंद्र मोदी और अमित शाह की सरकार ये कर रहे हैं। 1 सितंबर में उन्होंने ऐलान किया देश के अंदर बेरोजगारी पिछले 50 साल से सबसे ज्यादा बढ़ी, 9.94%, इतना बेरोजगारी का दर बढ़ा यानी करीबन 10%, ये हमारे देश में बेरोजगारी बढ़ गई। और मोदी जी क्या कहते थे, मोदी जी कहते थे हर साल 2 करोड़ नौजवानों को हम नौकरी देंगे, 5 साल हुए 10 करोड़ लोगों को। और इस आर्थिक स्थिति के खिलाफ जो व्यापक एकता है, इस व्यापक एकता को हम सब लोग मिलकर के आज उठे और परिवर्तन के नए संगठन, आप तमाम युवा संगठन, तमाम महिला संगठनों